हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लर्नर एकेडमी पर। आज हम डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड जीए क्वेश्चंस का पार्ट 2, जो कि आपको आरआरबी एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चलिए पहले क्वेश्चन से सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास, गुरु घासीदास राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, गुरु घासीदास राष्ट्रीय पार्क आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या है? तो दोस्तों बताइए, स्वामी विवेकानंद जी के गुरु का नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर 4 यानी कि रामकृष्ण परमहंस से दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों, जैसे कि स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का नाम दोस्तों नरेंद्र नाथ दत्त है और इन्हें दक्षिणेश्वर संत के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने सन 1893 में शिकागो के अंदर विश्व धर्म सम्मेलन में हिंदुत्व को इंट्रोड्यूस करा था दोस्तों। ठीक है, अगर इनकी बात करें, रामकृष्ण परमहंस की बात करें दोस्तों, तो इनके बचपन का नाम गदोधर चट्टोपाध्याय था। क्या है दोस्तों? गदोधर चट्टोपाध्याय। ठीक है, अक्सर पेपर में ये सारे फैक्ट पूछे जाते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय गान का हिंदी प्रारूप कब अंगीकृत किया गया? तो दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय गान के हिंदी प्रारूप की बात करें तो ऑप्शन नंबर 2 यानी कि 26 जनवरी 1950 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मूल कर्तव्य के बारे में बताता है दोस्तों? तो कौन सा अनुच्छेद है जो मूल कर्तव्य के बारे में बताता है? ये आपके ऑप्शन से, तो अनुच्छेद 51A दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो कि भाग 4 ए के अंदर जोड़ा गया है। ये दोस्तों स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों द्वारा 1976 में 42वें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो 4 है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। भारतीय पुरुष हॉकी टीम का कप्तान कौन है? तो दोस्तों, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान की बात करें तो ऑप्शन नंबर 1 यानी कि मनप्रीत सिंह दोस्तों बिल्कुल सही आंसर होगा। और अगर कोच की बात करें तो दोस्तों कोच कौन है? ग्राहम रेड, यानी कि ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसका जो क्वेश्चन का जो आंसर है दोस्तों वो क्या होगा हमारे पास? मनप्रीत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक संक्रामक बीमारी है दोस्तों? तो संक्रामक बीमारी की बात करें तो खसरा आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर 1, जो कि रूबेला वायरस के द्वारा फैलता है। ठीक है दोस्तों, किसका आंसर क्या होगा? खसरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बगलिहार बांध किस नदी पर बना है? तो दोस्तों, बगलिहार बांध की बात करें तो ऑप्शन नंबर 1 यानी कि चिनाब नदी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बगलिहार बांध दोस्तों चिनाब नदी पर बना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, राज तरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? तो दोस्तों, राज तरंगिणी पुस्तक की बात करें तो लेखक हैं उनके दोस्तों कल्हड़। क्या नाम है लेखक का दोस्तों? कल्हड़। और राज तरंगिणी के अंदर दोस्तों कश्मीर के राजवंशों की क्रमबद्ध जानकारी मिलती है, यानी कि जो राज तरंगिणी पुस्तक है दोस्तों उससे कश्मीर के राजवंश की क्रमबद्ध जानकारी मिलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नंदा देवी चोटी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, नंदा देवी चोटी की बात करें तो उत्तराखंड के चमोली राज्य में स्थित है दोस्तों। ठीक है, जो चमोली जो शहर है उत्तराखंड का उसमें स्थित है दोस्तों। ठीक है, और इसे सन 1988 में यूनेस्को में शामिल किया गया था दोस्तों। कब? सन 1988 में यूनेस्को में शामिल किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मिहिर भोज डैश शासक थे, यानी कि किस वंश के शासक थे दोस्तों मिहिर भोज? तो ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मिहिर भोज दोस्तों प्रतिहार वंश के शासक थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्र राज्य संबंध उल्लेखित है? ठीक है दोस्तों, यानी कि जो संविधान है भारत का उसके किस भाग में केंद्र और राज्य के संबंधों के बारे में बताया गया है? तो दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो दूसरा है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संविधान के भाग 11 में अनुच्छेद 245 से 255 में 255 तक केंद्र राज्य संबंध के बारे में बताया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें प्रति ग्राम प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो दोस्तों, बहुत बार पेपर में पूछा जाता है ये क्वेश्चन। बस इसका आंसर क्या होता है दोस्तों? सोयाबीन। जो सोयाबीन होती है उसमें प्रति ग्राम प्रोटीन की मात्रा दोस्तों सबसे अधिक होती है। और
सोयाबीन प्रोटीन का एक बहुत बड़ा स्रोत है दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना राजा डैश द्वारा की गई थी दोस्तों। तो जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है दोस्तों, उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? धर्मपाल के द्वारा। किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? धर्मपाल के द्वारा। जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है दोस्तों, वो धर्मपाल ने कहाँ पर बनवाया था दोस्तों? नालंदा के अंदर। ठीक है दोस्तों, इसको खिलजी वंश के मोहम्मद बख्तियार खिलजी ने अपनी सेना से क्या करवा दिया था दोस्तों? नष्ट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति दिवाली को शोक के रूप में मनाती है? ठीक है, दिवाली को शोक के रूप में दोस्तों कौन मनाते हैं? थारू। थारू जो जनजाति है दोस्तों, वो दिवाली को शोक के रूप में मनाती है, दिवाली वाले दिन दुखी रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी उदाहरण है। तो दोस्तों गंगा नदी उदाहरण किसका है? ये देखिए ऑप्शन आपके ये बताइए, क्या पूर्ववर्ती अपवाह का, या अनुवर्ती अपवाह का, अक्रमवर्ती अपवाह का, परवर्ती अपवाह का? तो दोस्तों गंगा नदी आपने पता होगा दोस्तों इस प्रकार से बहती हुई जाती है। ठीक है, तो दोस्तों क्या डायरेक्शन है इसकी? पूर्ववर्ती अपवाह। क्या है दोस्तों डायरेक्शन? पूर्ववर्ती अपवाह, यानी कि ऑप्शन नंबर दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। थैंक यू।